तो गाइज यार इस लड़की की कहानी सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दरअसल गाइज यह लड़की बहुत ही ज्यादा पेंटिंग बना देती है और तो और हर रोज यह लड़की 2 से 3 पेंटिंग बना कर रख देती है, क्योंकि यह लड़की पेंटिंग बनाने में बहुत ही ज्यादा एक्सपर्ट होती है। और गाइज इस लड़की को इसके टीचर एक पेंटिंग बनाने के लिए कह देते हैं और अगर यह लड़की वह पेंटिंग बना देती है तो इसके टीचर इसे पूरे 2 लाख रुपए देंगे। और गाइज इस लड़की को ये पेंटिंग बनाने में काफी ज्यादा समय लग जाता है, बट आपको 1 सेकंड भी नहीं लगेगा वीडियो को लाइक करने में। तो गाइज यार अब आप ही देख लो इस लड़की ने कैसा पेंटिंग बना दिया, जिसके बाद इसके टीचर 2 नहीं पूरे 3 लाख रुपए दे देते हैं।